व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, फिटफाट होंगे। मैं हूँ तलाल ख़ान और आप देख रहे हैं पेट्स किंगडम। व्यूवर्स, मैंने काफ़ी दिनों से अपने बजीज़ के बारे में आपको नहीं बताया, ना कोई वीडियो अपलोड की। तो व्यूवर्स, इनकी कोई ख़ास प्रोग्रेस नहीं थी, इसलिए मैंने कोई वीडियो अपलोड नहीं की। तो दोस्तों, अभी ना असल में इनका ऑफ सीज़न चल रहा है। ये इस सीज़न में ब्रीड नहीं करते, जून जुलाई के सीज़न में आधा अगस्त। तो क्योंकि बहुत गर्मी होती है और ये अगर अंडे दे भी देते हैं तो वो फेंक देते हैं या ख़राब कर देते हैं, या ऊपर बैठते नहीं हैं गर्मी की वजह से, तो फ़ायदा नहीं होता। तो आप ना इनकी जून जुलाई में ना उतार दिया करें मटकियाँ, ताकि ये भी थोड़े हेल्दी वगैरह हो जाएँ। फिर जब इनका सीज़न आएगा, हल्की सी सर्दियाँ स्टार्ट होंगी, तो फिर ये सब एक साथ अंडे देंगे और काफ़ी ज़्यादा देंगे और आपके पास ज़्यादा अच्छे बच्चे आएंगे और एक्टिव हेल्दी होंगे आपके बजीज़ तब तक। तो व्यूवर्स, ये काफ़ी अच्छा तरीका है। व्यूवर्स, अभी आप इनको हर वीकली शेड्यूल के लिहाज से गर्मियों का वो दें, सॉफ्ट फूड, ताकि इनकी हेल्थ वेल्थ भी बढ़े। और ख़ास तौर पे आप इनको छल्ली दें। तो व्यूवर्स जो खीरा होता है वो भी आप इनको लाजमी दिया करें, वो इनको इनकी गर्मी ख़त्म करने में मदद करता है। तो व्यूवर्स, मैं तो रोज़ देता हूँ और ये बहुत शौक़ से खाते हैं। तो व्यूवर्स, आप जो हैं इनको एक तो छल्ली दिया करें, सब्ज़ी दिया करें। पालक कोई 15 दिन में एक दफ़ा दे दिया करें, क्योंकि अभी गर्मियाँ चल रही हैं। और व्यूवर्स, आप जो हैं इनका बहुत अच्छे से ख्याल रखें और इनको जो ये जिस चीज़ की इनको कमी है वो सब दें, कैल्शियम वगैरह रखें सब कुछ, ताकि ये थोड़े हेल्दी हों। जब सीज़न आए तो ये अंडे देना स्टार्ट कर दें। तो व्यूवर्स, आप इनका बहुत अच्छे तरीके से ध्यान रखें ताकि इनमें कोई कमी वगैरह ना आए किसी कैल्शियम वगैरह की। और आप ना इनका पिंजरा जो होता है वो डेली साफ़ किया करें। रोज़ सुबह सुबह उठते हैं जब आप, तो इनके सबसे पहले पानी चेक किया, फिर ताज़ा पानी डाला और इनका दाना डाला। तो व्यूवर्स, आप जो हैं इनको अगर ज़्यादा गर्मी लगती हो तो इनको ऐसे कमरे में या ऐसी जगह रखें जिधर हवा की वेंटिलेशन अच्छे से होती है। और आप अगर इनको ज़्यादा गर्मी लगे, मुंह खोल के सांस ले रहे हो, तो आप ना इनके ऊपर स्प्रे गन जो होती है ना, कपड़े इस्त्री करने वाली, उससे आप इनके ऊपर ना पानी फेंकें, ताकि ये जो है अच्छे से इनको ऊपर मारें ताकि ये गीले हो जाएं। और फिर या पंखा चला दें या ऐसे रहने दें ताकि इनको सही से सर्दी सी लगे। तो आप इनके ना हर हफ्ते या हर महीने बाद जो है ना इनका बर्तन पानी वाला और खाने वाला साफ़ करें अच्छी तरह से, ताकि अगर इसमें कोई जरासीम है तो वो ना रहे। तो ओके व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो बहुत पसंद आई होगी। तो अब मेरी अगली वीडियो अगले हफ्ते आएगी, तो तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।